एक गंदा भूखा कुत्ता गाली के कचरे के डब्बे से कुछ चुरा रहा था। लोग भागा देते, एक साइकिल वाला टक्कर मार के निकाल गया। फिर एक छोटी लड़की मेहर अपने पापा के साथ उसे देखती है। वो चुपचाप जाके बिस्किट देती है। पापा कहते हैं इससे मत दोस्ती कर मेहर, ये गंदा है। पर मेहर रोज उसे खाना देती रही। फिर एक दिन बारिश में शेरू गेट के बाहर भीगता मिला। मेहर जोर देके कहती है पापा प्लीज एक बार घर अंदर ले आओ ना। पापा मानते हैं, शेरू को नहाते हैं, डॉक्टर के पास ले जाते हैं। 2 हफ्ते बाद वही कुत्ता रॉयल कोट में गोल्डन कॉलर के साथ लॉन में खेल रहा होता है। पापा मुस्कुरा के कहते हैं मेहर तुमने एक भिखारी को नहीं, एक दोस्त को घर दिया। शेरू दुम हिला के मेहर की पैर चाटता है। कमेंट करो शेरू द किंग अगर तुम मानते हो। प्यार सबसे बड़ा मेकओवर होता है।